कोई दवाई उल्टा जहर बन सकती है? एक्चुअली ऐसा हो रहा है। एमपी से लेकर राजस्थान तक एक डेंजरस कफ सिरप ने 19 बच्चों की जान ले ली है। छिंदवाड़ा एमपी में अब तक 10 बच्चे और राजस्थान में 3 बच्चे मर चुके हैं। टोटल 14 बच्चे सिर्फ इस कफ सिरप की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। राजस्थान सरकार ने फार्मा की 19 दवाइयों पर रोक लगा दी है और तमिलनाडु ने भी प्रोडक्शन और सेल पर बैन लगा दिया है। एमपी में कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप भी बैंड है। सेंट्रल हेल्थ मिनिस्ट्री अलर्ट है और हेल्थ एडवाइजरी भी जारी की गई है कि 2 साल से छोटे बच्चों को यह सिरप ना दें और 5 साल तक के बच्चों में डॉक्टर की सलाह बहुत जरूरी है। लेकिन सवाल यहाँ पे यह है कि जब दवाई के सैंपल्स फेल हो गए थे तो पहले ये कैसे पास हुए और असली जिम्मेदार कौन है बच्चों की मौत के लिए? ऐसी और अपडेट्स के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।